तो दोस्तों, अगर आप भी केटीएम ओनर हो, चाहे आरसी या फिर ड्यूक का, तो अगर आपके भी चैन से अगर नॉइस आ रहा है तो आप मेरे जैसा ये कर सकते हो। डीज़ल आप मंगा सकते हो हाफ़ लीटर, और उसके बाद चैन क्लीन करके उसके बाद चैन ल्यूब करके अब देखना आवाज़ 100% रिड्यूस होगा। दोस्तों, चैन को मैंने लगभग क्लीन कर चुका हूँ और बढ़िया से मैंने क्लीन कर दिए हैं। आगे की तरफ इधर फ्रंट पे जो है कवर, इसको मैं ओपन करूँगा, फिर इसको भी क्लीन करेंगे ताकि जितना भी गंदगी हो निकल जाए। यहाँ का बोल्ट जो है उसको ओपन कर चुके हैं, तो अब इसको कवर को निकालते हैं। अगर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा तो ये देखो गंदगी कितना मोटी परत जमी हुई है इस पे, ये देख चेक करना। और इसको हम अभी निकालेंगे, सही से क्लीन करेंगे। और बढ़िया से आप लोग भी, अगर आपका भी बाइक में अगर ऐसा हो तो आप बढ़िया से इसको निकाल के क्लीन कर लेना। ये चेक करो कितनी गंदगी है, इसी के वजह से नॉइस आता है, इसी के कारण नॉइस करता है बहुत ज़्यादा चैन। और आप इसको क्लीन सही से कर लेना, जो कि अच्छा। और उसके बाद ये रही मेरी कवर, और इसको भी मैं क्लीन करता हूँ, ये बहुत ज़्यादा गंदी है। और इसको क्लीन करके फिर इसको लगाते हैं। तो दोस्तों, ये क्लीन हो चुकी है बढ़िया से। अब इसको करेंगे चैन ल्यूब, जो कि मोटोल का MC केयर C2 आता है, जो कि हम इससे चैन ल्यूब करेंगे। और आप भी इसी का यूज़ करना दोस्तों, बहुत अच्छी होती है ये। तो मैं दोस्तों, आप लोग भी सही से इस पर ल्यूब कर लेना, और जैसे मैं कर रहा हूँ उसी तरह से करना। और इससे अच्छे से भी कर सकते हो आप। मैं भी बिगिनर हूँ, ऐसा कोई नहीं कि मैं प्रोफेशनल हूँ, नहीं। मैं भी अपने बाइक में खुद से करने का ट्राई करता हूँ ताकि मैं अपने बाइक का खुद ख्याल कर सकूँ। अब ये चैन ल्यूब हो चुकी है, अब कवर लगाएंगे इसमें, जो कि ये कवर है ये भी साफ़ हो चुकी थी। अब इसको लगा के करते हैं ओके। तो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।